रात में खांसी ज्यादा क्यों बढ़ जाती है? दिन भर सब ठीक रहता है, लेकिन जैसे ही हम सोते हैं खांसी का तूफान शुरू हो जाता है। जब हम सीधे लेट जाते हैं मुचुस या बलगम नसोफारिंक्स में जमा होने लगता है। इससे हवा के रास्ते ब्लॉक हो जाते हैं और कॉफ रिफ्लेक्स एक्टिवेट हो जाता है। अगर सर्दी या रनी नोज हो तो नाक और सिनुसिस से निकला हुआ मुचुस गला में ड्रेन होता है और इसी वजह से रात में खांसी और बढ़ जाती है, खासकर जब हम एक साइड से दूसरी साइड घूमते हैं या सुबह उठते ही। ऊपर से अगर कमरे की हवा ड्राई या डस्टी हो तो ये इरिटेशन और बढ़ जाता है। इसलिए नाइट कॉफ से बचने के लिए हवा को थोड़ा मॉइस्ट रखिए और सोते वक्त थोड़ा सिर ऊंचा करके सोइए। मैं हूं डॉक्टर वेनागंती और ऐसे ही डेली हेल्थ फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब माय चैनल।